धुंधला नहीं पड़ता, हमारी आकांक्षाओं का चांद कभी फीका नहीं पड़ता, हमारे हौसलों की कश्तियां तूफानों से भिड़ जाती हैं, देखे पलटी मारा, देखो देखो मारेगा। संतुलन से मोटर बाइक पर योग करते हो और हमें बताते हुए कि शरीर और आत्मा के लिए तोहफा है योग, खुद को खुद से मिलाने का मौका है योग।